सो गाइस, इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपको इस पेंटिंग से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछने हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ताकि मैं आप तक और भी ऐसे नए नए वीडियोस पहुंचा सकूं। सो मिलते हैं अगले वीडियो में।